आज की वीडियो में हम जानेंगे हब्बे बुखार पिल्स के बारे में। बुखार के लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। तो चलिए इसके बारे में पूरी जानकारी ले लेते हैं और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस, आप नाम से ही जान गए होंगे, बुखार पिल्स को बुखार को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। किसी पर्सन को डेंगू फीवर हो जाता है या फिर मलेरिया हो जाता है, टाइफाइड हो जाता है, इस तरह के फीवर को ये पिल्स काफ़ी अच्छे से ठीक करती है। हब्बे बुखार एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल होती है, जो बैक्टीरियल और वायरल दोनों तरह के फीवर को इजी तरीके से कंट्रोल करती है। इसके अलावा फीवर की वजह से मांसपेशियों में दर्द होना या फिर सर दर्द होना, बदन में दर्द होना, बदन में कमजोरी महसूस होना, इस तरह की कंडीशन में इस पिल्स का काफ़ी कमाल का रिजल्ट देखने को मिलता है। और इसके अलावा नज़ला जुकाम हो जाता है, खांसी की समस्या हो जाती है, सर्दी लग जाती है, इस तरह की कंडीशन में भी हब्बे पिल्स का काफ़ी कमाल का रिजल्ट देखने को मिलता है। और इसके अलावा किसी पर्सन को लू लग जाती है, शरीर में कमजोरी महसूस होती है, शरीर में जकड़न, चक्कर आना, बेहोशी की हालत हो जाती है, इस तरह की कंडीशन में भी हब्बे बुखार पिल्स का बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। और बुखार के लिए तो ये पिल्स सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होती है। और गाइस, परचेस की बात की जाए तो आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, जिसका लिंक और मोबाइल नंबर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ से जाकर आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इसे अमेजोन, फ्लिपकार्ट, शॉपसी, फार्माइजी, जितने भी आपको यहाँ पे ये इंडिया के पोर्टल दिखाई दे रहे हैं, आप यहाँ से भी इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। और इसकी डोज के बारे में बात की जाए तो आपने एक पिल सुबह और एक शाम खाने के बाद लेनी है, फिर आपको इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।